आपकी वीडियो को वायरल करने के लिए साउंड इफेक्ट बहुत जरूरी होते हैं। राधे राधे एंड वेलकम टू ग्रोइंग 100K एंड 100 डेज चैलेंज डे 2। लेकिन अब बात आती है कि साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कहां से करें। तो इन सारी वेबसाइट की मदद से आप जो साउंड इफेक्ट्स बहुत आसानी से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप थोड़े से आलसी हो और आपको इन सारी वेबसाइट्स पर नहीं जाना है तो कमेंट कर दीजिए SFX। आपको 100 से भी ज्यादा अच्छे साउंड इफेक्ट्स जो कि मैं खुद यूज करता हूँ अपनी वीडियोज में, उनका एक्सेस जो DM में देखने को मिल जाएगा। लेकिन उसके लिए फॉलो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए साथ में ग्रो करते हैं। थैंक यू। राधे राधे।